तो फाइनली फ्रेंड्स इस पे हमारा मतलब इस पे इन सब पे कपड़ा मार दिया है, उस पे रह गया है बड़े वाले पे, और इसके साथ इन पे भी कपड़ा मार दिया गया है। और ये आंटी जी पेंट कर रहे हैं, ये देख सकते हैं आप। और क्या कहते हैं, ये बिगिनर्स के लिए नहीं है पेंट, जैसे मतलब मैंने सीखा नहीं है अभी तक। और ये देख सकते हैं, फिर इधर से पेंट करके इस पे टांगते हैं और फिर उसके अंदर लेके जाएंगे एंड में।